आप क्या है यहाँ? यहाँ का गार्ड है। गार्ड है। तो ये कब ये डायवर्सन टूटा? डाइवर्सन करीब 11:30 बजे से पानी का बड़ा स्टार्ट हुआ। 1 बजे की रात में एक बाइक आवाज आया, बस तो डाइवर्सन तोड़ के निकल गया। तो इसमें कुछ ठेकेदार का कुछ क्षति भी आया, कुछ माल भी धंसा है, गार्डर और प्लेट। कुछ आदमी को भी नुकसान हुआ है? नहीं, आदमी को तो नुकसान नहीं होने दिए, नुकसान नहीं हुआ। अभी प्रशासन के लोग आए हैं कि नहीं? प्रशासन के लोग आया था रात में 12:30 बजे के अवधि में, जिस टाइम में डाइवर्सन टूटा था उस टाइम में प्रशासन लोग था।